नमस्ते मित्रों, निसर्ग ऑर्गेनिक फार्म में आपका स्वागत है। आज जो हम मिले हैं अमृत बिंदु को 5 तरीके से कैसे यूज कर सकते हैं। तो पहला तरीका जो है बताने से पहले जो है हम अमृत बिंदु के बारे में थोड़ी जानकारी ले सकते हैं। तो अमृत बिंदु किस चीज से बना है? अमृत बिंदु जो है अजवाइन सत्व, पुदीना सत्व, कपूर सत्व, ये 3 सत्वों से बना हुआ है। जो सत्व आप खा सकते हैं, ईटेबल है, वो ऐसे खाकर आप कर सकते हैं। तो ये अमृत बिंदु जो है आप खा भी सकते हैं, पी भी सकते हैं। तो अभी उसको कैसे यूज करना है उसके बारे में 5 ट्रिक जो है वो हम आपको बता रहे हैं। पहली ट्रिक, आप अमृत बिंदु को जो है वो ऐसे इसको खोलना है और ये रोल ऑन उसमें दिया हुआ है। ये रोल ऑन को आप जो है वो सर्दी है, उधरस है, आपको थकान लग रही है, आप जो है वो आपको कहीं मन नहीं लग रहा है, आप थकान महसूस कर रहे हैं, आधा सीसी का दुखावा जो चल रहा है, तो आपको जो है वो आपके माथे पे जो है वो अमृत बिंदु ऐसे लगा देना है। ये रोल ऑन है, ऐसे लगा ही देना है। दूसरी बात जो है वो उसको नाक पे भी, आप सर्दी है, खांसी है तो नाक पे भी ऐसे ऐसे आप इसको लगा सकते हैं और उसको गले में भी आप लगा सकते हैं। तो ऐसे आप जो है वो अमृत बिंदु का उपयोग कर सकते हैं। अब जो है वो हम दूसरे तरीके बता रहे हैं। अब आपको जो है अमृत बिंदु को खोलना है और उसमें जो ये टिप है उसको भी खोलना है। अब जो है वो आपने उसको खोल लिया है, तो उसमें उसको जो है वो आपके पास जो है वो नाश लेने का मशीन है। ऐसा मशीन आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो आप तपेले में भी डाल सकते हैं। तो उसको जो है वो आप देख सकते हैं। आप ऐसा मशीन जो है वो तो ले सकते हैं। उसमें आप अमृत बिंदु के 2 बूंद डालने हैं। 2 बूंद डालने के बाद जो है वो उसको आपको नाश लेना है। 2 बूंद डाला है, अब उसमें जो है वो आपको नाश लेना है और इसको फिर से पैक कर देना है। तो आप इसको नाश लेने में भी यूज कर सकते हैं। आप नाश लेने में जो है वो बुजुर्ग आदमी भी ले सकता है, युवान भी ले सकता है, और 1 साल के ऊपर का कोई भी, 1 साल के ऊपर का जो बालक है वो भी इसमें इसका नाश ले सकता है। छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन उसको जो है वो थोड़ा ये जो मशीन है उसको थोड़ा दूर रखना है और बाद में उसको नाश देना है। नमस्ते मित्रों, आप जो है हम दूसरी रीत आपको दिखा रहे हैं। अब अमृत बिंदु को खोलेंगे और जो है वो उसका ऊपर का जो रोल ऑन है वो भी आप खोलेंगे इसको, और इसको जो है वो हम अभी इसको गर्म पानी में, या नाश का मशीन होता है उसमें डालेंगे, और डालने के बाद जो है उसका नाश लेंगे। या आपके पास नाश का मशीन नहीं है तो आप गर्म पानी में डालकर उसका नाश ले सकते हैं। तो ऐसे आप करने से आपके फेफड़े में जो है वो आपको सर्दी है, उधरस है, वैसी कोई भी बीमारी है, आपके स्वचन में जो है वो कफ भरा हुआ है वो बाहर निकल जाएगा। और आपको फ्रेशनेस नहीं लग रही है फिर भी आप लेंगे तो आपका पूरा जो है श्वसन सिस्टम जो है अच्छा हो जाएगा। तो आप ये ऐसे भी इस अमृत बिंदु का उपयोग कर सकते हैं। नमस्ते मित्रों, अमृत बिंदु को जो है वो आप जो है वो पानी में डालकर भी ले सकते हैं। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट जो है वो उसमें डाले हुए हैं। तो आप कैसे पानी में डालकर कैसे लेना है उसका प्रैक्टिकल जो है हम आपको दिखाने वाले हैं। आपको जो है वो उसका 1 बूंद जो है वो इसमें डालना है और 1 बूंद डालना है और बाद में इसको पी लेना है। तो कैसे पीना है आपको, उसको जो है वो आपके होठ पर नहीं लगना चाहिए, वो पहली बात। तो आपको होठ पर लगना नहीं है, ऐसे डायरेक्ट ही पी लेना है। तो ऐसे आपको जो है वो पी लेना है। होठ पर लगेगा तो थोड़ी जलन होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन हम जलन क्यों करवाए, इसलिए होठों को नहीं लगना चाहिए। नमस्ते मित्रों, अब जो है वो चौथे रीत कैसे आप उसको यूज कर सकते हैं। आप जो है वो अमृत बिंदु है,
उसको जो है रुमाल पर लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद आपको उसको ऐसे सूंघना है। और आप इसको कैसे कर सकते हैं, आप अपने हाथ में भी ऐसे इसको बांध सकते हैं। बांधने के बाद इधर लगा दिया, और आप जो है वो कहाँ भी बाहर है, आपको सर्दी है, जुकाम है, तो आप जो है वो हर 5-6 मिनट में इसको ऐसे सूंघना। सूंघने से जो है वो इसमें जो तत्व है वो अपने श्वास नली से अंदर तक जाएंगे, और हर ब्लड में वो जो है वो मिक्स हो जाएगी। श्वास से ब्लड में मिक्स हो गया, ब्लड से जो है वो पूरे कोशों में मिक्स हो जाएंगे, और अपना बीमारी जो है उसको जो है ठीक करने के लिए ये बहुत काम की चीज है। इसको आप रुमाल में बांध कर भी यूज कर सकते हैं। अमृत बिंदु को 5 में तरीके से कैसे इसको यूज कर सकते हैं। तो अमृत बिंदु जो है आप ले सकते हैं ऐसे खोल के, आपको कहीं भी छोटी सी जो है वो जहां पर ब्लड नहीं निकलता है, वो मूंड मार जो लगा हुआ है, आपको थोड़ा अंदर से दुख रहा है, ब्लड नहीं निकल रहा है लेकिन अंदर से दुख रहा है, तो उस पर जो है वो आप अमृत बिंदु ऐसे ऐसे लगा कर रख सकते हैं। तो उससे जो है वो दुखावे में भी राहत मिलेगी, साथ में अंदर से भी जो है वो क्योर करने का काम करेगा। तो ऐसी 5 तरीके से आप अमृत बिंदु का अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जो है वो हमारे निसर्ग ऑर्गेनिक फार्म के साथ जुड़े रहे। हम आपको कैसे आपको हेल्दी लाइफस्टाइल जीनी है, कैसे आप जीवन भर हेल्दी रह सकते हैं, उसके बारे में हम वीडियो डालते रहेंगे। आप नीचे कमेंट कीजिए, आपको क्या प्रश्न है, हेल्थ रिलेटेड क्या प्रश्न है, तो हम उसका उत्तर देंगे। नमस्कार।